बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। और जनाब यहाँ पे बच्चों को भेज के मैं स्कूल में अभी फ़ारिग हुई हूँ। फ़ारिग तो नहीं कह सकते बल्कि बिज़ी होना स्टार्ट हुई हूँ। और ये इतना बड़ा टेबल देख के आपने परेशान नहीं होना है। ये बच्चों का खेलने वाला टेबल है, टेबल टेनिस। उसके ऊपर मैंने कपड़ा ये डाला हुआ है सी के, ताकि ये मिट्टी से बचा रहे। और ये कपड़े तो ऐसे हैं ना कि सिमटने का नाम ही नहीं लेते। पता नहीं मेरे घर में ही ये हाल है या आप सबके घरों में भी ऐसा ही होता है। एक दिन भी कपड़े धोने के बाद तय ना करो तो यूँ लगता है जैसे एक माह आपने कपड़े समेटे ही नहीं हैं। तो बस सबसे पहले मैं ये कपड़े समेटूंगी, इन्हें कबर्ड्स में रखूँगी और उसके बाद किचन की तरफ जाऊँगी। क्योंकि नाश्ते के बाद अगर आप फ़ौरन ही दोपहर के खाने का काम शुरू कर देते हैं तो ये छोटे मोटे सारे काम रह जाते हैं। आज नाश्ता करने के फ़ौरन बाद ही मैंने केक बेक होने के लिए रख दिया था कढ़ाई में, क्योंकि आज मेरे अब्बू जी की बर्थडे है, मेरे अब्बू जी और मेरे बच्चों के नाना अब्बू। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे केक बेक हो रहा है। अभी सिर्फ 15 से 20 मिनट ही हुए हैं इसे बेक होते हुए, और अभी ये फूलना स्टार्ट नहीं हुआ है। बहुत ही ईजी रेसिपी है इसकी। आप इसे विदाउट मेजरिंग कप और विदाउट बीटर के शेकर जग में ही बना सकते हैं। और साथ साथ आज मैं बना रही हूँ कद्दू और चने की दाल, क्योंकि सब्जियाँ बच्चे वैसे तो खाते नहीं, अगर दाल साथ बना लो तो शौक से खा लेते हैं। और ये कढ़ाई का जो ऊपर वाला हैंडल है ना, इसने आज एंड टाइम पे मेरा साथ छोड़ दिया। कढ़ाई उस वक्त प्री हीट हो चुकी थी और इतने गर्म ढक्कन को मैं बिल्कुल भी हैंडल नहीं कर सकती थी, इसलिए मैंने जैसे तैसे करके गुजारा कर ही लिया। अच्छा, आपके घर में बच्चे सब्ज़ी शौक से खाते हैं कि नहीं, आपने मुझे ज़रूर बताना है। मेरे घर में तो जो भी सब्ज़ी बनाऊँ बच्चे मुँह बनाते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह केक बेक हो चुका है। और इसका जो हैंडल टूटा था उसके सुराख में से मैंने ये स्टिक अंदर जो है इंसर्ट करके इसे चेक किया, और अल्हम्दुलिल्लाह ये बिल्कुल ड्राई है। इसका मतलब है केक बहुत अच्छा सा बेक हो चुका है। और ये इसकी बैक साइड है, इस पर मैंने बादाम लगाए थे, लेकिन जैसी लुक मैं चाहती थी उसकी वैसी लुक नहीं आई है। तो कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं जो अभी मेरे जहन में हैं। जब वो परफेक्ट बिल्कुल बन के रेडी हो जाएंगे तो मैं इंशाल्लाह कुकिंग चैनल पे इसे शेयर करूँगी। अच्छा, इस केक की रेसिपी इतनी आसान है कि जो बच्चियाँ अभी 4 क्लास में या 5th क्लास में पढ़ती हैं वो भी इसे आराम से बेक कर सकती हैं। और मैं शायद 6 क्लास में होंगी जब मैंने फ़र्स्ट टाइम इसे बेक किया था, और तब से ये रेसिपी मेरी वैसे ही चली आ रही है और बिल्कुल परफेक्ट है। घर में इसे बहुत पसंद किया जाता है। और अब हो रहे हैं तकरीबन दोपहर के 11 का टाइम, और यहाँ पे बच्चों ने जो सुबह नाश्ता बचाया था उसे मैं पूरा कर रही हूँ, क्योंकि सुन्नत तो हमने पूरी करनी ही है। और सुन्नत पूरी करते करते ही हम माएँ ऐसे ही मोटी हो जाती हैं, राइट? क्योंकि ज़ाहिर है इन्हें ऐसे ज़ाया करने को दिल करता नहीं है। परिंदों को भी रोज़ रोज़ मैं इस तरह अगर ज़्यादा बचा हो तो नहीं डालती हूँ, लेकिन अगर आप रोज़ रोज़ उसे खुद भी नहीं खा सकते हैं तो जाहिर है गार्बेज में फेंकने से बेटर यही है कि आप परिंदों को या किसी भी जानदार चीज़ को खिला दें। अब यहाँ पे एक हाथ में मैंने मोबाइल पकड़ा हुआ है और दूसरे हाथ से मैं खा रही हूँ, और इस पॉइंट पे मैं फुल कोशिश कर रही हूँ कि मोबाइल किसी तरह से बंद हो जाए। और ये जितना कैमरा शेक हो रहा है ना, आपको अंदाज़ा हो चुका होगा कि मैं बहुत मुश्किल में पड़ी हुई हूँ इस वक्त। अच्छा जी, तो ये हो चुका है तकरीबन दोपहर की 12 का टाइम। तो मैंने अपनी कुकिंग चैनल के लिए एक रेसिपी ट्राई करनी थी, उसके लिए यहाँ पे ग्रेप्स ड्राई हो रहे हैं। और मेरी ये रेसिपी थोड़ी थोड़ी सी कामयाबी की तरफ भी जा रही है। तो जो भी रेसिपी हमने शेयर करनी होती है हम पहले उसे ट्राई करते हैं, अगर वो कामयाब होती है तो ही हम शेयर करते हैं, वरना नहीं करते हैं। लेकिन बहुत से चैनल्स मैंने ऐसे भी देखे हैं जो सिर्फ वीडियो रिकॉर्ड करते हैं, और उन्हें लगता है क्योंकि हमने रिकॉर्डिंग पे बहुत ज़्यादा मेहनत की है तो इसे हमें शेयर कर देना चाहिए, जो मेरी नज़र में बिल्कुल गलत है। क्योंकि नाकाम रेसिपी को सही बना के बिल्कुल भी नहीं शेयर करना चाहिए। आप इससे अपना भी टाइम वेस्ट करते हैं और दूसरों का भी। और यहाँ पे बच्चे एंजॉय कर रहे हैं मूवी नाइट अम्मी की तरफ, क्योंकि अम्मी की तरफ हम रहे थे तो जाहिर है टाइम गुजारने के लिए फिर बच्चों ने कोई ना कोई मूवी तो देखनी ही होती है। अच्छा, ये आजकल मेरा फ्रीज़र कुछ इस तरह से खौफनाक सीन पेश कर रहा है। अब आपने ये नहीं समझना है कि मैं एक बिल्कुल फोड़ किस्म की औरत हूँ और फ्रीज़र को साफ़ ही नहीं करती हूँ। ये मसला मुझे ये लास्ट 1 मंथ से शो हो रहा है। हर हफ्ते ही मैं साफ़ करती हूँ और अगले ही दिन वो इस तरह से बर्फ़ जमाना शुरू हो जाता है, जो कि इतने साल से मैंने कभी भी नहीं देखा था। और ये फ्रिज मैंने पिछले साल ही बाय किया है। पुराना फ्रिज भी मैंने रखा है फ्रूट्स वगैरह के लिए, लेकिन ये जो न्यू फ्रिज है इसे मैं रूटीन में ज़्यादा यूज़ करती हूँ, लेकिन ये आजकल बहुत ही मुझे मसला शो करवा रहा है। जहाँ तक थोड़ा बहुत मुझे आइडिया हुआ, इस फ्रीज़र का जो ऊपर वाला एरिया है ना, उसकी जो बेल्ट है, रबड़ की जो बेल्ट होती है ना, वो मुझे थोड़ी सी लूज़ लग रही है। अब ये तो वही बता सकता है कि क्या मसला है, जो कि इसके बारे में जानता है। और ये मैंने हालांकि मिनिमम पे रखा हुआ है, और ये मैंने रात को साफ़ किया और अगले ही दिन आप देखते हैं ये छोटी छोटी सी लाइनें फिर से बनना शुरू हो गई हैं। तो फ्रीज़र की काफ़ी चीज़ें तो मैंने दूसरे फ्रीज़र में शिफ्ट कर दी थी, थोड़ी बहुत ही रह गई हैं जो उसमें पूरी नहीं आ रही थी, तो मजबूरन मुझे इसमें रखनी पड़ी।
तो अब इसे सुबह इंशाल्लाह किसी भी प्रॉपर टेक्निकल जो बंदा है उसे चेक करवाऊंगी, फिर आपको बताऊंगी कि क्या मसला था इसके साथ। तो यहाँ पे हमने की बेकरी की शॉपिंग। असल में छोटा भाई गया था आउट ऑफ सिटी और उसने ये नई बेकरी ट्राई करनी थी, तो थोड़ा थोड़ा करते हुए काफ़ी कुछ ही ख़रीदा गया। और सही बताऊं तो आम बेकरी की निस्बत इसका रेट मुझे तो बहुत ही ज़्यादा लगा। अच्छा, हमारा क्योंकि स्मॉल सिटी है तो इसलिए अच्छी से अच्छी मिठाई भी यहाँ पे 700 से 800 रुपये किलो में मिल जाती है। लेकिन यहाँ पे ये स्पेशल बर्फ़ी और कुछ मिठाइयाँ ऐसे थी जो कि 2000 रुपये पर केजी के हिसाब से ली। तो मुझे नहीं आइडिया आप किस सिटी में रहते हैं और किस हिसाब से लेते हैं मिठाई, लेकिन मुझे ये बहुत महंगी लगी। बहरहाल महंगी थी या सस्ती थी, छोड़ा तो हमने कुछ भी नहीं, सब कुछ खा पी गए। और ये है लोटस केक, छोटा सा केक है लेकिन टेस्टी बहुत ज़्यादा था। और ये चीज़ केक है क्योंकि, तो हैवी भी बहुत ज़्यादा था। आप कहेंगे तो मैं इसकी रेसिपी भी आपसे शेयर करूँगी, लेकिन ये बहुत ही कॉस्टली पड़ता है अगर आप घर में भी इसे बनाएं तो। लेकिन जिन लोगों को जुनून होता है ना बेकिंग का मेरी तरह, वो फिर सस्ता महंगा कुछ भी नहीं देखते, उन्हें बस ये होता है कि हमने बनाना है और बनाना ही है। ये नमकीन चीज़ थी, कोई पिज्ज़ा टाइप थी, टेस्टी थी बहरहाल। और ये जो बर्फ़ी स्पेशल बर्फ़ी थी ये बहुत ही टेस्टी लगी मुझे। बर्फ़ी टाइप टेस्ट था इसका, लेकिन मुकम्मल बर्फ़ी नहीं थी ये, इन्होंने कुछ स्पेशल ऐसा डाला हुआ था अंदर जिसकी वजह से इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगा। अच्छा, ये क्योंकि अम्मी का घर आजकल नया है, आप भी कहेंगे नई नई चीज़ें हमें दिखा रही है, तो थोड़ी बहुत जो आपको मैं दिखा रही हूँ ये न्यू चीज़ें, ये सारी अम्मी के घर की शॉपिंग है। तो मैंने सोचा आपको थोड़ा सा रेट का आइडिया देने के लिए ये चीज़ें दिखा दी जाएँ। तो ये है बेडरूम फ्रिज ही कहा जाएगा इसको। छोटा सा फ्रिज होता है, अक्सर होटलों में आपने देखा होगा ये पड़ा होता है। तो ये मिला हमें 25,000 का। ये इसका स्विच थोड़ा सा छोटा था और इसके आगे जो है प्लग लगा के उसके बाद ये एडजस्ट होगा, तो अभी हमने ऑन नहीं किया इसे। तो जब ऑन करूँगी इंशाल्लाह तो उसकी वीडियो भी आपसे ज़रूर शेयर करूँगी। तो मुझे ये बहुत अच्छा लगा, डालेंस का है और डालेंस वैसे भी रिलायबल है। मेरा जो फ्रिज का और फ्रीज़र का मैंने आपको इशू दिखाया था वो कंपनी पेल की, और पेल से आप सही पूछें तो मेरा तो दिल ही उठ गया है। और ये थोड़ी सी डेकोरेशन की चीज़ें ली, ये झाड़ू नहीं है भाई, ये डेकोरेशन के लिए ही है, इसको जब हम प्रॉपर एडजस्ट करेंगे तो आपको ज़रूर दिखाएंगे। और ये 20,000 की हमें मिली है टेबल। आप ज़रूर बताइएगा कि आपके सिटी में ये कितने की मिल सकती है। हमें ये बहुत मुनासिब प्राइस पे मिली है क्योंकि जिस शॉप से हमने ख़रीदी वो वहाँ पे ज़्यादातर इंपोर्टेड चीज़ें ही आती हैं। तो किसी भी रीज़न की वजह से उन्होंने शायद अपनी दुकान शिफ्ट करनी थी, तो उन्होंने आजकल सेल लगाई हुई थी, इसलिए ये बहुत मुनासिब प्राइस पे हमें मिल गई। और ये जो स्टूल आपको छोटा सा नज़र आ रहा है और ये टेबल जो कि टीवी के नीचे अक्सर रखा जाता है, ये भी हमें 20,000 में पड़ा। I mean, ये जो लंबे वाला टेबल है सिर्फ इसकी प्राइस जो है ये 20,000 है, और ये जो साथ वाला स्टूल है इस तरह के हमने 6 खरीदे और ये हमें 1800 का मिला। इसकी रेगुलर प्राइस भाई बता रहे थे कि 4000 बता रहा था वो, लेकिन क्योंकि आजकल सेल थी तो उन्होंने काफ़ी डिस्काउंट में हमें ये दे दिया अल्हम्दुलिल्लाह। और ये जो मैं इस वक्त आपको दिखा रही हूँ ये है अरीबा नूर की एक्टिविटी। अच्छा, रात को सोने से पहले वो काफ़ी मेहनत के साथ यहाँ कुछ कर रही थी, लेकिन उस वक्त मैंने गौर नहीं किया, और अब मैंने ज़रा कामों से फारिग होकर ये सब देखा तो मैं देख रही हूँ कि उसने कितनी मेहनत के साथ एक एक हाथ रख के ऊपर ट्रेस किया है इसे। और ये है अरीबा नूर की जुगानी। आप लोगों ने अर्तुगरुल देखा होगा तो आप समझ ही गए होंगे कि मैं इसे जुगानी क्यों कह रही हूँ। और यहाँ पर बच्चे नाना अबू के लिए बहुत ही लगन के साथ कार्ड बना रहे हैं, और मेरा मशवरा यही है कि बच्चों को इस तरह की एक्टिविटीज़ में मसरूफ़ करना चाहिए। इस तरह उनका ब्रेन भी शार्प होता है और वो ख़ुद भी लेजीनेस से थोड़ा सा बाहर आ जाते हैं, और जो उनकी क्रिएटिविटी है वो भी बाहर आती है। तो मुझे यकीन तो नहीं है, हाँ थोड़ी सी उम्मीद है कि मैंने आज के ब्लॉग में आपको बोर नहीं होने दिया होगा। फर्नीचर की प्राइसेस मैंने आपसे इसलिए डिस्कस की क्योंकि अक्सर लोग प्राइसेस में बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टेड होते हैं। तो यहाँ पे बच्चे काट रहे हैं अपने नाना अबू के साथ बर्थडे केक। तो इसके साथ ही मुझे इजाज़त दें, मेरे नेक्स्ट ब्लॉग तक। अल्लाह हाफिज़।